तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि सर्दी के मौसम में आप चाय का मसाला किस तरीके से बना सकते हैं। इससे चाय में तो बहुत ज़्यादा टेस्ट आता ही है, साथ ही अगर आपको छोटी मोटी सर्दी जुकाम या खांसी की प्रॉब्लम है वो भी इससे ठीक हो जाती है। छोटे बच्चे अगर आपके घर पे हैं, उन्हें आप रात को दूध देते हैं तो एक चुटकी ये डालकर आप दूध में उबाल लीजिए। इससे बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम की शिकायत भी नहीं रहती है। सौंठ यानी आप जानते ही हैं सर्दी जुकाम के लिए कितनी बेस्ट रेमेडी होती है। ये हमारी किचन में हर टाइम ही मौजूद होती है। इसमें विटामिन प्रोटीन सबसे ज़्यादा होते हैं और कफ़ वाली खांसी या बलगम वाली खांसी में भी ये बहुत जल्दी फ़ायदा पहुंचाते हैं। लौंग भी एंटीबैक्टीरियल होते हैं जो कि खांसी की वजह से गले में होने वाले दर्द को बहुत ही जल्दी आराम दिलाते हैं। इसके साथ बलगम को भी हटाते हैं। इलायची बंद नाक गले में खराश से तुरंत राहत दिलाती है। बच्चे बड़े सभी को इससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। अजवाइन भी एंटीबायोटिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है जो कि सर्दी खांसी सीने की जकड़न और कफ से आपको तुरंत राहत दिलाती है। इससे गले में जमा कफ और खांसी तुरंत बहुत ही जल्दी दूर हो जाते हैं। इसलिए जब भी आप चाय का मसाला बनाएं तो इन सारी चीज़ों का यूज़ आप ज़रूर से करें। इसको डालने से, दूध या चाय जो भी बनाते हैं, इसको डालने से टेस्ट तो अच्छा हो ही जाता है, साथ ही आपको सर्दी वगैरह की परेशानी भी दूर हो जाएगी। तो इसके लिए मैंने देखिए सौंठ लिया है और लौंग लिए हैं, साथ में इलायची ली है। तो मैंने सौंठ को थोड़ा सा क्रश कर लिया है क्योंकि अगर हम डायरेक्ट इसे मिक्सी के जार में डालते हैं तो ब्लेड ख़राब होने की प्रॉब्लम आ जाती। तो इसको मैंने थोड़ा क्रश कर लिया है और इन तीनों चीज़ों को अब मैं मिक्सी के जार में डाल लेती हूँ। साथ ही देखिए मैंने अजवाइन लिया है, 2 चम्मच अजवाइन को हम लास्ट में ऐड करेंगे। पहले मैं इन तीनों चीज़ों को अच्छे से पीस लेती हूँ, अजवाइन को हम नहीं पीसेंगे। जब भी आप इसको पीसें तो इसको थोड़ा सा धूप में सुखा लें, इससे पीसने में तो आसानी हो ही जाती है, साथ ही ये बहुत बारीक भी हो जाता है। तो इसे मैं डाल देती हूँ। तो मैंने इसे धूप में अच्छे से सुखा लिया है। तो देखिए इन सारी चीज़ों को देखिए मैंने पीस लिया है। इसे मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए हमारा चाय का बहुत ही अच्छा मसाला बन के तैयार है। इससे चाय तो बहुत टेस्टी बनती है, सर्दी जुकाम भी आपको इससे नहीं होता। अब इसमें मैं ये अजवाइन मिक्स कर देती हूँ। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इसे आप किसी एयर टाइट जार में रख लें तो ये आपका कई दिनों तक चलेगा। आपको थोड़ा सा बस केवल इतना सा चाय में डालना होता है, तो चाय बहुत टेस्टी बनती है इससे। तो इस तरीके से आप सर्दी के मौसम में इसे बना के रख सकते हैं। रोज़ रोज़ थोड़ा पीसने के झंझट से आप इसे एक बार ही बना के रख सकते हैं। तो देखिए ये हमारा चाय का मसाला बिल्कुल रेडी है। इस तरीके से आप बना के ज़रूर रखें, सर्दी में ये बहुत काम देता है। बच्चों को अगर आप दूध दे रही हैं तो उसमें भी डाल के उबाल सकती हैं। तो और साथ ही अगर छोटी मोटी किसी को सर्दी जुकाम हो गया है तो उसके लिए भी ये बहुत अच्छा रहता है। चाय में जब भी आप चाय बनाएं तो उसमें आप थोड़ा सा 2 चुटकी डाल दिया करें। तो कैसी लगी आपको आज की ये चाय के मसाले की वीडियो, मुझे प्लीज़ ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ। ओके।